Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. We praise you, Lord. We glorify your name, magnify you. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the blessed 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 name of the Lord. Jai Masih Ki, Brother Lalit. Jai Yeshu Masih Ki. Hallelujah. Yahusha HaMashiach is a king. Hallelujah. We worship a king. Our risen king. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. प्रभु आपका धन्यवाद है. प्रभु आपके जीवित नाम की हम महिमा करते हैं. जीवित नाम की महिमा करते हैं. प्रेज द लॉर्ड. गुरप्रीत सिंह जी. हालेलुया. आपको मेरी आवाज आ रही है प्रॉपरली? थैंक यू जीसस. ब्लेस यू लॉर्ड. हालेलुया. ब्लेस यू जीसस. हालेलुया. थैंक यू जीसस. धन्यवाद मनोरा. आर्क ऑफ द कवनेंट एंड द शोफार. एक्सक्यूज मी. आई अपोलोजाइज. हालेलुया. ब्लेस यू जीसस. हुरमे दे दरख्त दे वांगर साधक ले लहावेगा ज्यों लुबनान दा सरूवद दा ओही वददा जावेगा खुरमे दे. साधक ले लहाएगा जोने विच लगाए गए कर दे पाक खुदावंद दे साधक बड़ी उम्र दे वेले मेवा दे दे रहनगे जो लुबनान दा सरूवद दा ओ भी वददा जावेगा खुरमे दे दरख्त दे साधक ले लहावेगा खुरमे दे दरख्त दे वांगर साधक ले लहावेगा. लॉर्ड वी ब्लेस यू. लॉर्ड वी मैग्निफाई यू. मैग्निफाई यू. मैग्निफाई यू. We glorify your name, Lord God. We glorify your name. Bless you, Jesus. Hallelujah. सभी लोग प्लीज जल्दी जल्दी गैदर हो जाइए. Hallelujah. बैठो बैठो. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Bless your name, Lord. Bless your name. Bless your name, Lord. Bless your name. Lord, we bless your name. Bless your name. Bless your name. Lord, we bless your name. We bless your name. Bless your name. Bless your name, Lord. Bless your name. We magnify you, magnify you, magnify you, magnify you. Lord, we glorify your name, glorify your name, glorify your name. We exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Thank you, thank you, thank you, Yahushua HaMashiach, Yahushua HaMashiach. Yahushua HaMashiach, Yahushua HaMashiach, Yahushua HaMashiach. Jesus, hallelujah. We bless you, bless you, bless you, bless you. Bless your name, bless your name, bless your name. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Yahusha, Yahusha. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Blood of the Lamb, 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 blood of the Lamb. The Lamb is worthy. The Lamb is glorious. Hallelujah. The Lamb is exalted. Lamb is exalted. Hallelujah. Lamb is exalted. Hallelujah. We worship the Lamb, worship the Lamb, worship the Lamb. The Lamb of the Most High God, the Lamb of the Most High God, the Lamb of the Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. We worship the Lamb of the Most High God. We worship you. Worship you, worship you, worship you, worship you, worship you, worship you, worship you. Lord, we worship your name, worship your name, worship your name, worship your name. Worship your name, worship your name. Lord, we exalt you, exalt you, exalt you. Praise your name, praise your name, praise your name, praise your name. Lord, I praise your name, I praise your name, I praise your name, I praise your name, I praise your name. Lord, I exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless your name, bless your name, bless your name. Lamb of God, we praise you. Worthy Lamb, we worship you. Worthy Lamb, we exalt you. Worthy Lamb, we exalt you. Exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. गाइए गीत गाइए हालेलुया मैं खुश होया जदो मैनू आखन लगे मैं खुश होया जदो मैनू आखन लगे के आओ यहोवा दे कर चलिए के आओ यहोवा दे कर चलिए मैं खुश होया जदो मैनू आखन लगे मैं खुश होया जदो मैनू आखन लगे
यरूशलम तू खुदा वंदा शे तेरे मोया विच हुण खड़े साडे पै तेरे मोया विच हुण खड़े साडे पै मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे ऐ यरूशलम तू अजायब बनी ऐ यरूशलम तू अजायब बनी तेरी सारी वासो है ढाड़ी घनी तेरी सारी वासो है ढाड़ी घनी मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे ते जिस विच खुदा बंदी सब टोलियां ते जिस विच खुदा बंदी सब टोलियां गवाही दिखा तने चढ़ जंदियां गवाही दिखा तने चढ़ जंदियां मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे कि ना इसराइल दे शाहिद बनन कि ना इसराइल दे शाहिद बनन खुदा बंदे ना दी सिताइश करन खुदा खुश होया जदों मैनू आखण लगे मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे कि उस विच तरे हन अदालत तक ते उस विच तरे हन अदालत तक कि दावत दे सारे करा चलिए के आंदे कर चलिए मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे तेरा जलाल बहने लगा है तेरा जलाल बहने लगा है रूहे मुकद्दस ये कहने लगा है तू मौजूद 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 है ताजा हवा यूं बहने लगी है रहमत की बारिश बरसने लगी है तू मौजूद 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 है
हालेलुया। ਇਹ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਪਿਤਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਪ੍ਰਭ ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਆਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਔਰ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਬਰਾਹਿਮ ਇਸਹਾਕ ਯਾਕੂਬ ਕੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਬਤ ਕੇ ਦਿਨ ਕੇ ਲਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰਾਜਾ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਆਰੇ ਅੱਪਾ ਯੇਸ਼ੂ ਨਾਸਰੀ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਹੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਮਹਿਮਾ ਕਾ ਰਾਜਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਕੀ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਆਰੇ ਅੱਪਾ ਯੇਸ਼ੂ ਰਾਜਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਮ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਸੇ ਲਹੂ ਜਾਂ ਦੀਨ ਜਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਗੇ ਉਸਕੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਿਰ ਹੋਊਂਗਾ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹਮਾਰੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਤੇਰੀ ਪਾਕ ਹਜ਼ੂਰੀ ਕੇ ਲਈ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਧੰਨਵਾਦ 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 ਪਿਤਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਮਹਿਮਾ ਹੋ ਤੇਰੀ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰੀ ਆਰਾਧਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੂੰ ਹੀ ਮਹਿਮਾ ਕੇ ਯੋਗਿਆ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੂੰ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਤੂੰ ਵੱਧ ਕੀਆ ਹੋਇਆ ਮੇਮਨਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨਾਸਰੀ ਜੀ, ਤੂਨੇ ਅੱਜ ਕਾ ਦਿਨ ਦਿਖਾਇਆ ਹਮੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਆ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰ ਸਕੇ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰਾ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿ ਹਮ ਪੇ ਹੋਇਆ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਆਪਣਾ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿ ਪ੍ਰਸਾਦ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਹਜ਼ੂਰੀ ਸੇ ਭਰ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਕਿ ਤੇਰੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਹਮਾਰੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਕਾਰਯ ਕਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਜਿਤਨੇ ਭਾਈ ਔਨਲਾਈਨ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਸਾਥ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਮੇਂ ਜੁੜੇ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਸਭੀ ਪੇ ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰੇ ਲਹੂ ਮੇਂ ਕਵਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਹਰ ਇੱਕ ਭਾਈ ਬਹਿਨ ਕੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਕੋ ਤੀਨੋਂ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਤੇਰੇ ਲਹੂ ਮੇਂ ਕਵਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਨਾਸਰੀ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਸਾਰੀ ਆਦਰ ਮਹਿਮਾ ਜਲਾਲ ਤੁਝੇ ਦੇਤੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਐ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਪਾਕ ਆਤਮਾ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੇਰਾ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਹਮਾਰੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਾਰਯ ਕਰੇ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਕੇ ਮੁਖ ਮੇਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਬਾਣੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਵੀ ਨਿਕਲੇ ਹਮਾਰੇ ਹਿਰਦੋਂ ਪੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਲਿਖੀ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਕੋ ਮੱਥਾ ਕਰ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਆਪਣੀ ਸਾਮਰਥ ਸੇ ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੀ ਬੇਨਤੀ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਨਾਸਰੀ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ। राजा जी राजा जी, आप जो आए तो दिल में करार आया, राजा जी राजा जी, आप जो आए तो रूपे निखार आया, किरणों में इन बरसातों में चांदनी रातों में यीशु राजा रहता है, यीशु राजा रहता है, राजा जी राजा जी, प्यारे मसीहा यही है आशा मेरी, चरणों में आपके बैठा रहूं मैं, यही तमन्ना मेरी, नस नस में मेरी, रग रग में दिल की धड़कन में यीशु राजा रहता है, यीशु राजा रहता है।
यीशु राजा रहता है, यीशु राजा। Lord, we pray that you would open up your word. Lord, that your spirit will illumine our hearts and our mind. Lord, that you will break the bread that will sustain us eternally, the bread of life. We give you glory, we give you praise, we give you honor for this day, Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah. छोटा सा संदेश आपके साथ बांटूंगा जो हम दो तीन दिन से मनन कर रहे हैं. Hallelujah. यहोवा परमेश्वर जीवन के जल का झरना है. हालेलुया. जर्मिया 2 अध्याय के 12 वचन में परमेश्वर कहता है कि मेरी प्रजा डेसोलेट हो गई है, मेरी प्रजा वीरान है, डेसोलेट है, ड्राई है, उनका आत्मिक जीवन सूख गया है मरुभूमि की मानी. और जर्मिया 2:13 में परमेश्वर ये बताता है कि उसकी वजह क्या है. उसकी वजह है क्योंकि उन्होंने जीवते जल के सोते को अर्थात यहोवा को सृष्टा को त्याग दिया है और उन्होंने अपने लिए हौद बनाए हैं. हालेलुया. मैं फिर से पढ़ देता हूँ, सुने क्या कहता है परमेश्वर. बी अस्टॉनिश्ड एंड अपॉल्ड ओ हेवंस एट दिस, बी शॉक्ड श्रिवल्ड अप विद हॉरर सेज द लॉर्ड एट बिहेवियर ऑफ हिज पीपल. स्वर्गों को आकाशों को कहता है हैरान हो जाओ, श्रिवल अप सूख गए हैं क्योंकि मेरी प्रजा ने दो गलतियां, दो पाप किए. एक तो उन्होंने मुझे त्यागा जो जीवन के जल का बहते जल का दरिया हूं और दूसरा उन्होंने अपने लिए हौद बनाए हैं अपने अपने परंपराओं के, अपने अपने रीति रिवाजों के, अपनी अपनी डिनोमिनेशन के, अपनी अपनी डॉक्ट्रिन के, अपनी अपनी विचारधारा के हौद बनाए हैं जिनके अंदर जीवित पानी नहीं ठहर सकता और वो पानी मर चुका है जो उन हौदों के अंदर है. तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मत्ती रुचि सुसमाचार 11:28 में प्रभु यीशु मसीह आह्वान करते हैं, बुलाहट देते हैं. यीशु मसीह कहते हैं हे सब बोझ से दबे हुए थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा. आई विल गिव यू रेस्ट. शबात सबत मैं तुम्हें आराम दूंगा. और फिर प्रभु कहते हैं मुझसे सीखो क्योंकि मैं मन का दीन हूं. मैंने आपको बताया बाइबल में इब्रानी में जब यहोवा परमेश्वर कहता है मैं बारिश भेजूंगा, पहली और अंतिम बारिश भेजूंगा, जोएल 2:23 में बारिश के लिए इब्रानी शब्द है मोरे. और बाइबल में टीचर के लिए, सिखाने वाले के लिए भी शब्द है मोरे. पवित्र आत्मा जो हमारा शिक्षक है, जब पवित्र आत्मा हमें सिखाता है तो वो मेघों की नाई बरसता है. पवित्र आत्मा रेन बन के, अबंडेंट रेन बन के हमारे ऊपर उतरता है. यीशु मसीह कहते हैं आई एम मोरे, मैं टीचर हूं. एंड आई विल कम अपॉन द ड्राई थर्स्टी एंड पार्च्ड लैंड ऑफ योर हार्ट लाइक अ माइटी रेन. तेरे दिल की सूखी जमीन के ऊपर, सूखी और बंजर धरती के ऊपर यीशु मसीह कहते हैं मैं बारिश बन के उतरूंगा. यीशु मसीह की शिक्षा बारिश है, रेन है, पवित्र आत्मा की. हालेलुया. और जब पवित्र आत्मा की बारिश अर्थात परमेश्वर के कलाम की बारिश होगी तब आपको रेस्ट मिलेगी, आराम मिलेगा. यीशु मसीह आगे कहते हैं मेरा जुआ अपने ऊपर लो. जुआ होता है ऐसे कंधे के ऊपर, ऐसे सिर नीचे किया जाता है. मेरा युवा अपने ऊपर, ये जो लोग हैं इन्होंने योग किसकी ली हुई है, इन लोगों के ऊपर योग है शैतान की. अगर आपके ऊपर यीशु मसीह का जुआ नहीं है, यीशु मसीह की योग नहीं है, तो शैतान ने आपको अपनी योग के नीचे, इधर आपकी गर्दन के ऊपर शैतान की योग है, शैतान ने बांधी आपकी नेक. अगर यीशु मसीह के जुए के नीचे आप नहीं हो, यीशु मसीह कहता है मेरे जुए के नीचे आओ. प्रभु यीशु मसीह का जुआ टीचिंग टूल है. यीशु मसीह के जुए में, जुए के नीचे टीचिंग देते. यीशु मसीह ऑक्स है, जबरदस्त तगड़ा ऑक्स. इधरली तरफ यीशु मसीह जुए में जुतेगा, इधरली तरफ आपको वो कहता है आओ और मेरे जुए में जुतो. और यीशु मसीह कहता है मैं मेघ की तरह बरस के तुम्हें शिक्षा दूंगा.
आपको मालूम, अगर आप यीशु मसीह की योग के नीचे नहीं हो तो प्रेरित पौलुस क्या कहता है, प्रेरित पौलुस कहता है डू नॉट बी अनयुक्ली योक्ड विद अनबिलीवर्स, अविश्वासियों के संग असमान जुए में मत जुतो। असमान जुआ समझते हैं, मतलब एक लेवल पे नहीं है योग, वो यहां है आप यहां उनके संग एक योग में, ऐसे आपकी गर्दन टेढ़ी है और ये शैतान का जुआ है। हालेलुया, प्रभु अपने लोगों को आह्वान करता है, मसीह लोगों को आह्वान करता है कि अपनी बेटियां अन्य जाति में मत ब्याहो, अन्य जाति की बेटियों को अपने बेटों के संग मत ब्याहो, ये अनयुक्ल योग हो जाएगा। एक तरफ शैतान जुए में जुता होगा, एक तरफ आप जुत जाओगे, ये अनयुक्ल योग है। और क्या कहता है परमेश्वर का कलाम, ज्योति का अंधेरे के संग क्या मेल है, धार्मिकता का अधार्मिकता के संग क्या मेल है, बियलजबब का बाल जबूल का मसीह के संग क्या मेल है। हालेलुया, ये जो जुआ है शैतानी जुआ, इस जुए के अंदर ऑपरेशन है, सताव है, दुख है, रोग है, बीमारियां हैं, कष्ट है, और आपका जीवन ड्राई है, सूखा पड़ा हुआ है, बंजर है, वीरान है, क्योंकि आप शैतान के जुए के अंदर जुते हैं। तो क्या कहता है यशाया नबी 10 अध्याय के 27 वचन में, यशाया कहता है अभिषेक जुए को तोड़ेगा। और ये अभिषेक के लिए जो मैंने आपको पहले भी बताया, ये शब्द है शिमिन। हालांकि बाइबल में इब्रानी में अभिषेक के लिए जो शब्द है वो शब्द है मासा, मसा जहां से निकलता है, लेकिन यहां पे यशाया जो शब्द इस्तेमाल करता है वो इब्री शब्द, इब्रानी भाषा का शब्द है शिमिन, जिसका मतलब जब जैतूनों को चट्टान पे रखा जाता है और पत्थर से जैतूनों को क्रश किया जाता है, जोर से मारा जाता है, कुचला जाता है जैतूनों को, तो उसमें से जो धार के रूप में बह के एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा वर्जन ऑयल निकलता है, थिक गाढ़ा अनअडल्ट्रेटेड प्योर ऑर्गेनिक जैतून का तेल ततीरी की तरह बह निकलता है, वो अभिषेक का तेल जुए को तोड़ेगा। मैं देखता हूं बहुत सारे पास्टर लिख देते हैं टाइटल एनॉइंटिंग ऑयल सर्विस, ये सर्विस वो सर्विस, कहां बाइबल में ऐसा लिखा है। एनॉइंटिंग ऑयल सर्विस होती है यीशु मसीह के कुचले जाने से, यीशु मसीह को कुचला जाता है, यीशु मसीह से एनॉइंटिंग ऑयल निकलता है उसके बदन से। हालेलुया, तो सिर्फ कैची स्लोगन लोग यूज करते हैं पोस्टर बनाने के लिए, वचन नहीं मालूम उन्हें। प्रभु कहता है यहां पे शिमेन, जो गाढ़ा अभिषेक का तेल निकलेगा वो जुए, जुआ कभी भी टूटता नहीं। लोग जुए के, मसीह में आने के बाद जुए के नीचे होते हैं लोग, इसीलिए मसीह की सेवकाइयों में से, मसीह की पांच तरह की सेवा थी, उसमें से एक सेवा है डिलीवरेंस की, छुटकारे की सेवा, जिसमें जुए तोड़े जाते हैं। जुआ हमेशा टूटता है अभिषेक से। प्रभु कहता है मेरे पास आओ और सीखो, सीखने के लिए मैंने आपको बताया क्या सीखना है, कलाम इंस्ट्रक्शन व्यवस्था, जिसके लिए हिब्रू वर्ड है तोरा, और सीखना है हिब्रू वर्ड है यारा, यारा का मतलब बहना, पानी की तरह बहना। मैंने आपको वचन दिया था आज सुबह, कल भी दिया था, प्रभु कहता है मेरी शिक्षा बहेगी, मेरा कलाम बहेगा, बहने के लिए हिब्रू वर्ड है नजाल। हालेलुया, जल के सोतों की तरह मेरा कलाम बहेगा। हालेलुया, और मैंने आपको बताया था कि क्या लिखा है जोएल नबी की पुस्तक उसके 2:23 वचन में, यहोवा परमेश्वर पहली बारिश देगा और अंतिम बारिश देगा। ये बारिश क्या है, ये परमेश्वर के कलाम की बारिश है, ये परमेश्वर की व्यवस्था बरसेगी, नजाल होगी, यारा होगा, ये बरसेगी परमेश्वर की व्यवस्था आपके ऊपर मेघों की तरह, बारिश की तरह, परमेश्वर के कलाम इंस्ट्रक्शन मिसबा हिदायतें इंस्ट्रक्शन कलाम बहेगा। यीशु मसीह कहता मेरे पास आके सीखो तोरा, मेरी व्यवस्था, मेरी रोशनी, मेरा जीवित कलाम। और मैंने आपको बताया हिब्रू वर्ड है यारा, यारा का मतलब बहना, कलाम बहेगा। हालेलुया, परमेश्वर का जीवित कलाम बहना चाहिए। हालेलुया, हिब्रू वर्ड है H3382, मैंने कल भी आपको दिया था, ये बहना चाहिए। और बारिश के लिए जो शब्द है हिब्रू वर्ड वो है H4175, जो है मोरे। और मैंने आपको बताया टीचर, शिक्षक, सिखाने वाला,
और वर्षा दोनों के लिए एक ही शब्द है, मोरे। मोरे का मतलब टीचर और मोरे का मतलब बारिश। यीशु मसीह टीचर है, अर्थात यीशु मसीह जीवन के जल की बारिश है। हालेलुया। वो क्या कहता है जिर्मिया 2:13 में, उन्होंने मुझे त्यागा, मैं जीवन के जल का चश्मा हूँ। मैंने आपको बताया हिब्रू वर्ड है मखौर। मखौर के अंदर क्या होता है? जीवन का जल। जीवन के जल के लिए वर्ड है खाए मायम, मायम खाई, जीवन का जल। हालेलुया। उस चश्मे में है जीवन का जल। हेड नॉलेज नहीं होगी, समझ रहे हैं आप, कलाम बहेगा, पवित्र आत्मा की बेदारी से जीवित कलाम बहेगा और कलाम क्या करेगा, आपको रिफ्रेश करेगा। हालेलुया। पढ़िएगा आप व्यवस्था विवरण 11:14 वचन, अगर तुम मेरी आवाज को सुनोगे, मेरी विधियों पे मनचित लगा के मेरे पीछे चलोगे, तो प्रभु कहता है मैं अपनी व्यवस्था को बहाऊंगा, नजाल करूंगा, बहेगा मेरा कलाम। हालेलुया। परमेश्वर का कलाम भाई और बहनों बहता है। हालेलुया। जर्मिया 20:9 पढ़िएगा। खैर मैं अभी आपको इधर आगे लेके चलता हूं, तो प्रभु क्या कहता है, अगर आप पढ़ते हैं जोएल 2:23 में परमेश्वर कहता है मैं पहली बारिश भेजूंगा मोरे और दूसरी बारिश भेजूंगा। मोरे का मतलब बारिश भेजूंगा अपने कलाम का, मेघ अपने कलाम की वर्षा करूंगा मोरे। तो क्या होगा, तीन चीजों की बहुत आयत होगी तुम्हारे पास, कॉर्न जिससे रोटी बनेगी, वाइन नई दाखरस, नई दाखरस पवित्र आत्मा का नया मसा, पवित्र आत्मा की नई हजूरी, और ऑयल, हालेलुया, तेल की भरपूरी होगी तुम्हारे पास। कॉर्न वाइन एंड ऑयल, क्या लिखा है जोएल 2:23-24 में, इसकी भरपूरी होगी तुम्हारे पास, फ्लो होगा। और प्रभु कहता है मेरी प्रजा ने दो पाप किए, उन्होंने मुझे त्यागा, मैं मखौर हूं, जीवन के जल का झरना हूं, मैं बारिश हूं, और उन्होंने अपने लिए हौद। ये हौद क्या है भाई और बहनों? ये कुंड होते हैं जिनके अंदर पानी स्टोर करके रखते थे इसराइली। मैंने आपको बताया पानी एरोबिक है, अगर पानी को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी पानी मर जाएगा, पानी के अंदर गंदगी फैलनी शुरू हो जाएगी, पानी के अंदर से जीवन चला जाएगा, पानी का टेस्ट चला जाएगा, पानी के अंदर रवानगी नहीं रहेगी। बहते पानी में रवानगी है, फ्लो चाहिए आपके जीवन में, पवित्र आत्मा की रवानगी चाहिए। पवित्र आत्मा बहता है आपके अंदर दरिया की तरह। आपको मालूम जिर्मिया नबी के जीवन में बहुत सताव आया, बहुत प्रसिक्यूशन आई, बहुत उसे तंग किया गया, उसने बहुत सताव झेला, लेकिन जिर्मिया नबी ने 20 अध्याय में, जिर्मिया नबी की पुस्तक के 20 अध्याय के 8 वचन से पढ़िए, 8 और 9 में, जिर्मिया ने सोचा मैं अब कलाम प्रचार करना बंद करूंगा। जिर्मिया के ऊपर कलाम उतरता है, नजाल होता है, बहता आता है कलाम, और जिर्मिया का मोरे टीचर परमेश्वर यहोवा का रूह, वो बारिश की तरह उसके ऊपर आता है। तो जिर्मिया कलाम देता है सच्चा, लोग जिर्मिया का विरोध करते हैं, लोग जिर्मिया के विरोध में खड़ा होते हैं, जिर्मिया को सताव आता है, जिर्मिया बहुत दुखों से गुजरता है। तो जिर्मिया सोचता है मैं अपना मुंह बंद कर लूंगा। तो जिर्मिया 20:9 में लिखा उसने अपना मुंह बंद किया, तो जिर्मिया क्या कहता है, कहता है यहोवा का कलाम मेरी हड्डियों के अंदर आग की तरह था, आग की तरह। यहोवा ने आपको मालूम क्या वायदा किया था जिर्मिया के साथ, जिर्मिया नबी की पुस्तक 5:24, यहोवा परमेश्वर ने जिर्मिया के साथ वायदा किया था मेरा कलाम तेरे मुंह से आग की तरह निकलेगा। परमेश्वर का कलाम आग है, परमेश्वर का कलाम हथौड़े की मानिंद उतरता है, परमेश्वर का कलाम तेज आंधी की तरह आता है, परमेश्वर का कलाम हरिकेन की तरह आता है, परमेश्वर का कलाम स्वर्ग की ओस की तरह बरसता है, परमेश्वर का कलाम मोरे है बारिश की तरह, प्रचंड बारिश की तरह पृथ्वी के ऊपर उतरता है यहोवा परमेश्वर का कलाम। हालेलुया। तो मैं वचन देता हूं आपको, जिर्मिया नबी की पुस्तक में चले, जिर्मिया 5:24 उसका 24 वचन पढ़े, जिर्मिया 5:24 सुने, Nor do they say in their heart, let us now reverently fear and worship the Lord God, who gives rain both autumn and the spring rain in its season, who reserves and keeps it for the appointed week of the harvest. बारिश का मतलब मोरे, बारिश सिंबल है पवित्र आत्मा की, बारिश प्रतीक है परमेश्वर के कलाम की झड़ी लगने का,
जब परमेश्वर का कलाम बरसता है। और बारिश का कनेक्शन इज़राइल में फसलों के साथ है। स्प्रिंग और ऑटम दो सीजन में बारिश होती है, दोनों ऋतु में दो फसलें होती हैं, दोनों फसलों के लिए इम्पॉर्टेंट है बारिश। ऐसे ही आत्मा की फसलों के लिए, कटनी के लिए पवित्र आत्मा की बारिश। ये शारीरिक है लेकिन ये असल में मतलब इसका गहन आध्यात्मिक है, गहरा आत्मिक मतलब है इसका। यहाँ पे जो बारिश है ये फसल के संग जुड़ी है। आपको मालूम जो जूश फीस्ट है, मैंने इसमें सिर्फ सिखाया था आपको सात त्योहार, सातों का कनेक्शन बारिश के साथ है, वर्षा के साथ, हालेलुया, रेन के साथ, पहली और अंतिम बारिश के साथ। यकूब अपनी पत्री में पांच अध्याय में लिखता है कि किसान कैसे प्रतीक्षा के साथ, सब्र के साथ प्रतीक्षा करता है, पहली बारिश की और अंतिम बारिश की, कटनी काटने के लिए। तो यहां पे क्या कहता है, कहता आओ हम यहोवा की आराधना करें, 5:24, रेवरेंटली फियर एंड वर्शिप, हम डरें यहोवा से और उसकी उपासना करें। आपको मालूम आराधना से बारिश आती है, आराधना कुंजी है बारिश की, पवित्र आत्मा की बारिश की, परमेश्वर के जीवित कलाम की बारिश की। कुंजी क्या है? परमेश्वर का सच्चा और जीवित कलाम, हालेलुया। आपको मालूम ये जो सिस्टर्न है जिसे हम हौद कहते हैं, बाइबल में एक शब्द है, सुनिए ध्यान से, बाइबल नए नियम में बताती है कि अबदौन नाम की एक बदरू है, दुष्टात्मा है, जिसे यहोवा ने अथाह कुंड में फेंका हुआ है। उसका नाम है अबदौन हिब्रू में, और ग्रीक में उसका नाम है पॉलियन, जिसे छोड़ा जाएगा प्रकाशित वाक्य में। वो जो दुष्ट आत्मा है उसके संग बहुत सारी दुष्ट आत्माएं हैं, जब उसका ढक्कन खोलता है स्वर्गदूत तो बहुत सारा धुआं निकलता है और उसमें से बड़े बड़े टिड्डे निकलते हैं जो पृथ्वी के लोगों को डस लेते हैं। तो ये जिस खड्डे में डाला गया है इस बदरू को, उसे आपने सुना होगा, कहते हैं अथा कुंड, बॉटमलेस पिट। लेकिन उसके लिए जो ओरिजिनल ग्रीक वर्ड है वो है अबसूस, अबिस जहां से वर्ड निकला। अबसूस का मतलब क्या है, सुने ध्यान से, हिब्रू वर्ड है ये, हिब्रू में जो वर्ड है ओरिजिनल, जो ग्रीक में अबसूस, उसका असली मतलब है एक ऐसी जगह जहां रोशनी नहीं है, एक ऐसी जगह जहां ज्ञान नहीं, एक ऐसी जगह जहां बुद्धि नहीं है, बिना ज्ञान बुद्धि और प्रकाश के वो जो जगह है, अज्ञानता की जगह, घनघोर अंधकार की जगह में इसे डाला गया है। ये आपको मालूम कौन सी जगह है, जहां प्रकाश नहीं है, जहां रेवलेशन नहीं है, जहां परमेश्वर यहोवा की हजूरी नहीं है, ये है वो खड्डे, हालेलुया, जिसे अबसूसो कहा जाता है। प्रभु कहते हैं उन्होंने सिस्टर्न बना लिए हैं, हौद बना लिए हैं अपने लिए, जिनके अंदर जीवित पानी नहीं। ये हौद हैं अज्ञानता के हौद, अंधेरे के हौद, जहां यहोवा की उपस्थिति नहीं है। आपको मालूम जिर्मिया परमेश्वर का जो दास है उसके बहुत वैरी थे, झूठे नबी उसके वैरी थे। हनन्याह नाम का एक नबी था, झूठा नबी, जो यहोवा के दास जिर्मिया के संग बहस करता और उसका विरोध करता था। राजा ज़िदकिया उसका विरोध करता था, राजा के दरबार में दरबारी थे जो जिर्मिया का विरोध करते थे। और अगर आप पढ़ेंगे जिर्मिया 38 अध्याय में, वो राजा के अधिकारी जिर्मिया के विरुद्ध षड्यंत्र रचते हैं, क्योंकि जिर्मिया क्या भविष्यवाणी कर रहा है, जिर्मिया भविष्यवाणी कर रहा है इसराइल के लिए, तुम्हें नबूकदनस्सर की गुलामी में जाना पड़ेगा। नबूकदनस्सर यहोवा की ओर से आ रहा है, वो आएगा, आक्रमण करेगा, तुम्हें गुलाम बना के ले जाएगा, और तुम्हें, क्योंकि तुमने यहोवा की आज्ञा को तोड़ा है, तुमने 70 सब्तों का सम्मान नहीं किया, 7 सब्तों का, इसलिए यहोवा ने मल्टीप्लाई कर दिया, 10 सब्तों का तुमने सम्मान नहीं किया, इसलिए यहोवा ने 7 गुना तुम्हारे पाप को तकसीम कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, अब तुम 70 साल गुलामी में जाओगे, और वहां जाके सब्जेक्ट करो नबूकदनस्सर को, यहोवा तुम्हें छुड़ा के लाएगा। लेकिन झूठे नबियों को लगता था शायद जिर्मिया का पैगाम यहोवा की ओर से नहीं, वो कैसा पैगाम दे रहे थे, यहोवा छुड़ाएगा, खड़े रहो चुपचाप, यहोवा लड़ाई लड़ेगा, यहोवा हमारी ओर है, यहोवा हमारा बल है, यहोवा हमें त्याग, ऐसे झूठे वायदे लोगों को दे रहे थे। लेकिन जिर्मिया को मालूम था, क्या मालूम था जिर्मिया को, मालूम था जिर्मिया 2:12 में प्रभु कहता है आसमान आश्चर्यचकित हो, मेरी प्रजा ने क्या पाप किया है, इन्होंने मुझे त्यागा है,
जीवन के जल के सोते को त्यागा है। जर्मिया को पता था सजा आ रही है। जर्मिया सच्ची नबूवत करता था। तीन बार उसने नबूवतें की 3 साल में लगातार, तीनों साल नबूकदनसर आया, तीन बार थोड़े थोड़े लोगों को गुलाम करके लेके गया है, तीसरी बार फाइनली ले गया। तीनों बार में जर्मिया भविष्यवाणी कर रहा था कि यहोवा ने भेजा है नबूकदनसर को तुम्हें सजा देने के लिए, चले जाओ और गुलाम बन के रहो, यहोवा तुम्हें छुड़ाएगा। लेकिन उन्हें लगा ये भविष्यवाणी और नबी की ओर से नहीं हो सकती, वो सारे नबी झूठे साबित हुए। तो आपको मालूम 38 अध्याय में इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहोवा को एक खड्डे में फेंका। ये खड्डा आपको मालूम, इस खड्डे के लिए जो शब्द है ये वही शब्द है जो जर्मिया 2:13 में इस्तेमाल हुआ है। यहोवा कहता है मेरी प्रजा ने हौद बना लिए हैं। जो हौद इसराइली बनाते थे पानी स्टोर करने के लिए, वो बाद में खड्डे बन जाते थे। इस खड्डे के अंदर जर्मिया 38:4-6 को पढ़ें, इस खड्डे में जर्मिया को फेंक दिया गया। अगर आप इसकी रिसर्च करेंगे, इस खड्डे के अंदर दलदल है, ये खड्डे के अंदर ह्यूमन वेस्ट है, टॉयलेट डाला हुआ है, सेप्टिक टैंक की तरह गंदा खड्डा है, ह्यूमन टॉयलेट है इसके अंदर, इसमें जर्मिया को फेंक दिया गया। लेकिन वचन क्या बताता है, अबेद मेलेक नाम का एक व्यक्ति है, इथियोपियन है, वो जर्मिया को निकाल के लाता है। अबेद मेलेक नाम का इथियोपी बंदा है, वो यहोवा उसके दिल से बात करता है, वो यहोवा को निकाल के लाता है। और यहोवा का दास जर्मिया भविष्यवाणी करता है कि नबूकदनसर आएगा, सबको मारेगा। जर्मिया 38 अध्याय के 15, 16, 17, 18 वचन को पढ़िए, वो भविष्यवाणी करता है, एबेद मेलेक तेरे को वो छुएगा नहीं, और एबेद मेलेक बच जाता है। तो ये जो खड्डा है ये वही खड्डा है जहां ज्ञान नहीं है, जहाँ रेवलेशन नहीं है, जहाँ यहोवा की हजूरी नहीं है, जहाँ यहोवा का प्रकाश नहीं है। ये हौद था कभी जो इसराइलियों ने खोदा था, ये वही खड्डे हैं ज्ञान रहित, जिनके अंदर जीवित जल नहीं रह सकता। ये इंसान की अपनी बनाई डिनोमिनेशन है, अपनी बनाई संस्थाएं हैं, अपने बनाए रीति रिवाज हैं, अपनी बनाई परंपराएं हैं, अपने बनाए राह हैं, अपने बनाए धर्म और अकीदे हैं, ये उनके खड्डे हैं। यहाँ पे रोशनी नहीं है सच्चे और जीवित परमेश्वर की। ऐसे ही खड्डे के अंदर जोसेफ को फेंका गया था, वो भी हौद था, उसके लिए भी यही शब्द लिखा, खड्डे जहां पे क्या है, रोशनी नहीं है। हालेलुया, खड्डों के अंदर फेंका गया, हालेलुया। तो क्या कहता है प्रभु का वचन, प्रभु का वचन बताता है, जर्मिया कहता है बॉन्डेज आ रही है तुम्हारे ऊपर, बंधुआई आ रही है, तुम गुलामी में जाओगे, जुए के नीचे शैतान लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि तुमने यहोवा को त्यागा। यहोवा जीवित जल का झरना है, जर्मिया 2:13 जीवित जल का चश्मा है, तुमने उसे त्यागा। अब अकाल आएगा, अब पृथ्वी सूख जाएगी, पृथ्वी फट जाएगी अकाल से। अरे आपको मालूम, जब हमें प्यास लगती है, विज्ञान मानता है प्यास डिहाइड्रेशन का सिंबल है कि हमारी बॉडी डिहाइड्रेट हो रही है, प्यासी अंदर से, इसलिए हमें प्यास लगती है। प्रभु यहोवा कहता है इन हौदों का पानी पी के तुम तृप्त नहीं होंगे। हालेलुया, ये हौद तुम्हारी तृप्ति नहीं करेंगे। मैं जीवन के जल का चश्मा हूं, मैं मोरे हूं, यीशु मसीह कहते हैं मेरे पास आओ सीखो, मैं शिक्षक हूं मोरे, और मैं ही बारिश बन के तुम्हारे ऊपर उतरूंगा। मेरा कलाम यारा करेगा पानी की तरह, मेरा कलाम आएगा तुम्हारे ऊपर, नजाल करेगा मेरा कलाम, बहेगा मेरा कलाम तुम्हारे अंदर और बाहर बहेगा, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं। हालेलुया, इसलिए तुम्हारे अंदर भूख और प्यास चाहिए, सच्ची भूख और प्यास। मत्ती 5:6 में क्या कहता है प्रभु, प्रभु कहता है धन्य है वो जो धार्मिकता के और पवित्रता के भूखे और प्यासे हैं। किस चीज की, किस चीज के पीछे भागते हैं लोग, धार्मिकता के और पवित्रता के पीछे भाग रहे हैं, वो धन्य है क्योंकि प्रभु यहोवा उन्हें तृप्त कर देगा। इतना तृप्त कर देगा फिर उन्हें किसी चीज की कामना नहीं रहेगी, फुल हो जाएंगे, फिर और कुछ नहीं डाल सकते आप उनके अंदर, वो जो पवित्रता ही और धार्मिकता की खोज कर रहे हैं। आप किस चीज की खोज कर रहे हो, यीशु मसीह को साधन बना रहे हो संसारी चीजें इकट्ठा करने का? प्रभु तो कहता है मेरी धार्मिकता की और मेरे राज्य की खोज कर, सब तुझे अपने आप दे दूंगा मैं, तू मेरी खोज कर, प्रभु कहता है मेरी हजूरी की खोज कर। हालेलुया, हालेलुया, स्ट्राइव करें, जतन से ढूंढें, प्रभु कहता है मेरे पास आओ, मेरा जुआ लो,
मैं तोड़ूंगा शैतान का जुआ, प्रभु कहता है, जो तुम्हारे ऊपर है, अभिषेक से तोड़ूंगा, हालेलुया, और मैं अपने जुए के नीचे तुम्हें लूंगा। मैं एक वचन देना चाहता हूं आपको, पढ़ें 23 जबूर, भजन संहिता, सॉरी 23 नहीं 63 63 जबूर पढ़ें, सुने यहां पे क्या लिखा, 63 जबूर और उसकी पहली आयत सुनिए, भजन लिखने वाला क्या कहता, कहता है, ओ गॉड यू आर माय गॉड, अर्नेस्टली विल आई सीक यू, माय इनर सेल्फ थर्स्ट्स फॉर यू, माय फ्लैश लॉन्ग्स एंड इज फेंट फॉर यू इन अ ड्राई एंड वेरी लैंड वेयर देयर इज नो वाटर। क्या कह रहा है भजन लिखने वाला, क्योंकि यहोवा को त्याग दिया है, जीवन के जल के चश्मे को त्यागा है, तो क्या कहता है, ओ गॉड यू आर माई गॉड। आपको मालूम हिब्रू वर्ड क्या है, हिब्रू वर्ड है इलोही, ओ इलोही यू आर माई इलोही, हिब्रू वर्ड है इलोही, इलोहिम में से निकला वर्ड, इलोही इलोही यू आर माई इलोही, मैं दिल से तुझे ढूंढता हूं, मेरी जान तुझे ढूंढती है, मेरी आत्मा तुझे ढूंढती है, मेरा जिस्म तुझे ढूंढता है, इलोही इलोही मैं अंदर से प्यासा हूं, मैं अंदर से प्यासा हूं, मेरे अंदर अकाल है। क्या कहता है यहां पे, कहता है माय फ्लैश लॉन्ग्स, मेरा मेरा मांस तुझे ढूंढता है, तेरे लिए व्याकुल हो रहा है, मेरा इनर सेल्फ, मेरा अंदरूनी मनुष्य तेरे लिए प्यासा है, इलोही इलोही, जैसे कि मैं एक सूखी ड्राई एंड वेरी लैंड, मैं एक ऐसी सूखी और बंजर जमीन में रहता हूं। ये बंजर और सूखी जमीन दिल की क्यों हुई है, क्योंकि इलोहीम को, यहोवा को, इलोही इलोही को इसराइलियों ने त्यागा है, जीवन के जल के चश्मे को, मखौर को त्यागा है, जो बहता दरिया है, निरंतर बहता रहता है, जो यहोवा का जीवित जल का झरना, उसे त्यागा है। और अब पृथ्वी क्या हो गई है, सूखी है, बारिश नहीं है, रेन नहीं है, और बह नहीं रहा है जीवन, क्योंकि इन्होंने यहोवा की वाचा को तोड़ा है। प्रभु क्या कहता है, मैं तुझे, प्रभु का कलाम क्या कहता है, भजन लिखने वाला, मैं तुझे दिल की गहराइयों से ढूंढता हूं, दिल की गहराई से तेरी तलाश करता हूं। मैं इस शिक्षा को हम और आगे बढ़ाएंगे, जीवन के जल के कुओं का अध्ययन हम करेंगे, लेकिन अभी नहीं, बाद में करेंगे, हालेलुया। तो परमेश्वर का कलाम क्या कहता है भाई और बहनों, परमेश्वर का कलाम कहता है, मेरी ओर मुड़ो, मैं जीवन के जल का चश्मा हूं, मैं तुम्हारी प्यास बुझाऊंगा, मुझे हौद में मत बदलो, मुझे अपना डिनोमिनेशन का, अपने धर्म का, अपनी समझ का हौद मत बनाओ, मैं जीवन के जल का चश्मा हूं, मैं तुम्हारे दिल पे भय बहूंगा और तुम्हारे जीवन को लबालब करूंगा, भरपूर करूंगा, हालेलुया। प्रभु जी हम आपका धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए, आपके नाम की हम महिमा करते हैं, आपके नाम की स्तुति करते हैं, आपकी आराधना करते हैं। खुदा मैं अपने घराने को, अपनी पत्नी को, बच्चों को, अपनी माता को, भाइयों को, उनके खानदानों को आपके लहू के साए के नीचे लाता हूँ। जितने लोग खुदावंद ऑनलाइन जुड़े हैं, जो अभी नहीं भी कनेक्ट हुए खुदावंद, उन सबको भी खुदावंद तेरे लहू के साए में छिपाता हूँ, और जितने इस वचन को बाद में सुनेंगे उन्हें भी आपके खून के साए के नीचे लाता हूँ। जीवन के जल की नदियाँ बहें हमारे अंदर, जीवन के जल का मखौर, जिंदगी के जल के सोते बहें, हम तुझे धर्म में ना बदलें खुदावंद, तेरी आशीष हमारे ऊपर हो, तेरे लहू की कुदरत को हम खोलते हैं, यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में इस दुआ को हम मांगते हैं, आमीन आमीन। प्रभु आप सबको आशीष दे, द लॉर्ड ब्लेस यू एंड द लॉर्ड कीप यू एंड द लॉर्ड मेक हिज फेस शाइन अपॉन यू, मे द लॉर्ड लिफ्ट अप हिज कॉन्टिनेंस अपॉन यू एंड मे द लॉर्ड गिव यू शालोम हिज पीस, हालेलुया। सबको जय यीशु मसीह की।